बहुत दूर पहाड़ों और नदियों के बीच बसा था अरण्यवन, एक ऐसा जंगल जहां हर पेड़ के पत्ते में कहानी बसती थी। इस जंगल में एक विशाल, शांत और गंभीर हाथी रहता था। उसका नाम था गजराज। और उसी जंगल में एक छोटा, हरा पीला, चंचल सा तोता रहता था, चिंटू। एक भारी शरीर और धीमी चाल, दूसरा छोटा सा, तेज आवाज और फुर्तीला। दोनों अलग थे, फिर भी किस्मत ने उन्हें जोड़ दिया। गजराज रोज सुबह नदी किनारे आता, पानी पीता और फिर एक पुराने बरगद के नीचे खड़ा हो जाता। वह सबके बीच होते हुए भी अकेला था। जंगल के जानवर उससे डरते थे, क्योंकि उसका शरीर बड़ा था, आवाज भारी थी। काश कोई ऐसा होता जो मुझसे डरे नहीं, जो मेरे आकार को नहीं, मेरे मन को देखे। उसी बरगद के पेड़ की ऊंची डाल पर बैठा था चिंटू तोता। वह हर किसी से बातें करता, गाने गाता, नकल उतारता। अरे वाह, इतना बड़ा हाथी और इतना उदास चेहरा, इतना बड़ा शरीर है, तो मुस्कान भी बड़ी होनी चाहिए ना। चिंटू की आवाज सुनकर गजराज ने ऊपर देखा। पहली बार किसी ने उससे मजाक किया था, बिना डरे। तुम मुझसे डरते नहीं। डरूं क्यों? तुम्हारे कान बड़े हैं, दिल उससे भी बड़ा होगा। गजराज मुस्कुरा दिया। बरसों बाद उसके चेहरे पर सच्ची मुस्कान आई। अब हर दिन चिंटू गजराज के साथ रहने लगा। गजराज उसे नदी की कहानियां सुनाता और चिंटू उसे जंगल की खबरें। तुम जानते हो, जंगल में सबसे बड़ी ताकत शरीर नहीं, दिमाग होता है। और सबसे बड़ी ताकत दोस्ती होती है। एक दिन जंगल में अजीब सी खामोशी छा गई। पक्षियों की चहचहाहट रुक गई, हिरण भागने लगे, इंसानों के आने की आहट थी। गजराज, शिकारी आ गए हैं। वे हाथियों को पकड़ने आए हैं। तो क्या जंगल फिर से खून देखेगा? शिकारियों ने गजराज के रास्ते में गहरा गड्ढा खोदा था। भारी शरीर और जमीन धंस गई। चिंटू, लगता है मेरी कहानी यहीं खत्म होगी। नहीं, दोस्ती इतनी आसानी से खत्म नहीं होती। चिंटू उड़कर पूरे जंगल में गया। उसने हिरण, बंदर, भालू सबको बुलाया। आज अगर गजराज नहीं बचा, तो कल कोई भी सुरक्षित नहीं होगा। पहली बार पूरा जंगल एक साथ खड़ा हुआ। बंदर रस्सियां लाए, भालू मिट्टी हटाने लगे, हिरण निगरानी करने लगे। मैं अकेला नहीं हूँ, मैं जंगल का हिस्सा हूँ। जब शिकारी वापस आया, तो उन्होंने पूरा जंगल एक साथ देखा। यह जंगल है, बाजार नहीं। यहाँ हर जान की कीमत है। जंगल की एकता देखकर शिकारी डर गए और भाग खड़े हुए। गजराज सुरक्षित बाहर आ चुका था। सूरज की रोशनी उसकी आंखों में चमक रही थी। आज अगर मैं जिंदा हूँ, तो एक छोटे से तोते की वजह से। और अगर मैं बोलता हूँ, तो तुम्हारी वजह से, क्योंकि तुमने मुझे सुना। उस दिन के बाद गजराज को जंगल का संरक्षक बनाया गया और चिंटू बना जंगल की आवाज। ताकत तब तक बेकार है, जब तक उसके साथ समझ न हो। और आवाज तब तक खोखली है, जब तक उसके पीछे सच्चाई न हो। जंगल फिर से हरा भरा हो गया। बरगद के नीचे आज भी एक हाथी खड़ा रहता है और एक तोता बोलता है, क्योंकि जब ताकत और बुद्धि दोस्त बन जाए, तो कोई भी जंगल खामोश नहीं रहता। रात गहरी थी। चांद की हल्की रोशनी जंगल की पगडंडियों पर गिर रही थी। बरगद के नीचे गजराज खड़ा था, लेकिन आज उसके चेहरे पर शांति नहीं थी। चिंटू, दिन में सब ठीक लगता है, पर रात में डर फिर लौट आता है। डर का आना बुरा नहीं, डर में चुप रहना बुरा होता है। पेड़ों के पत्ते सरसराए, हिरण, नीलगाय और बंदर पास आ गए। सबकी आंखों में एक ही सवाल था, क्या इंसान फिर आएगा?
अगर फिर गड्ढे खोदे गए तो मैं आगे खड़ा रहूंगा। और मैं ऊपर से बोलूंगा। चिंटू पूरी रात सोया नहीं। उसके मन में एक योजना बन रही थी। जंगल को सिर्फ ताकत नहीं, एक आवाज चाहिए जो दूर तक जाए। सुबह होते ही बरगद के नीचे पहली बार जंगल सभा बुलाई गई। आज से कोई अकेला नहीं लड़ेगा। अगर एक पर खतरा होगा तो पूरा जंगल खड़ा होगा। पर हमें पता कैसे चलेगा? मेरी आवाज सुनना, वही जंगल का अलार्म होगी। 3 नियम बनाए गए। खतरा हो तो 3 बार तेज आवाज, और इंसान आए तो लगातार चीख, और आग लगी तो पेड़ पर चोट। आज पहली बार मुझे जंगल जिंदा लग रहा है। दोपहर में अचानक चिंटू की आवाज गूंज उठी। सावधान, सावधान, उत्तर दिशा। लकड़हारे जंगल में घुस चुके थे। गजराज आगे बढ़ा। उसकी चाल में गुस्सा नहीं, आत्मविश्वास था। यह जंगल हमारा घर है। तुम्हारी जरूरत लकड़ी है, हमारी जिंदगी। चिंटू इंसानों की बोली नकल करने लगा। यह इलाका सुरक्षित नहीं है। जंगली हाथी बहुत आक्रामक है। लकड़हारे डर गए और पीछे हटने लगे। सब ठीक लग रहा था, पर गजराज थक चुका था। हर दिन लड़ना आसान नहीं है दोस्त। इसलिए तो मैं हूं। ताकत को आराम चाहिए, आवाज को नहीं। उस दिन तय हुआ, गजराज सिर्फ अंतिम सुरक्षा होगा। पहले बात, फिर चेतावनी, और आखिरी में ताकत। आज मुझे समझ आया, राजा वो नहीं जो डराए, राजा वो है जो बचाए। शाम ढल रही थी। बरगद के नीचे वही 2 दोस्त थे। देखा, छोटी आवाज भी इतिहास बदल सकती है। और सच्ची दोस्ती पूरे जंगल की किस्मत।